हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको M6 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से। ठीक है, आपको यहाँ पर अगला काम करना है क्या है, आपको अपने फ़ोन का ये स्टेटस बार ओपन करना है। ठीक है, इसमें अगर आपका मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा के रखना है। और ये भी आपको ध्यान रखना है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है। ठीक है, और यहाँ पर आपका मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है, एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है ना। अगला काम आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। ठीक है ना। सेटिंग पेज को ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन के साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ज़्यादा ताकत या दबाव या प्रेशर नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं। फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है, तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। आपको नीचे फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपको फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में अभी तक जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।